Hello all, myself Kushali Gathiria. In this video, we discuss a nested distribution transaction. Okay, in previous video, we discussed a flat transaction. Flat transaction, it means transaction jaisa bhi thai, at a time one thai. Okay, so suppose ke koi transaction jay next thawanu hoy, to at a time shu karse, to wait karse, koi next transaction. प्रीवियस ट्रांजेक्शन है ये कम्प्लीट थवा माटेनो मतलब कोई एट अ टाइम एक ऑब्जेक्ट है एक ट्रांजेक्शन है ये कंट्रोल कर सके पर नेस्टेड डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांजेक्शन शू है तो कि एट अ टाइम ये मल्टिपल ट्रांजेक्शन भी कर सके मतलब पेरेलल ट्रांजेक्शन थी सके टॉप लेवल ट्रांजेक्शन केन ओपन सब ट्रांजेक्शन एंड ईच सब ट्रांजेक्शन केन ओपन फर्धर सब ट्रांजेक्शन डाउन टू एनी डेप्थ ऑफ द नेस्टिंग नेस्टिंग नेस्टेड डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांजेक्शन इट मीन्स वर्ड सच कही दें नेस्टेड एट डीप ओके डेप्थ जे कहीं भी आप डेप्थ में नीचे जटली जटली डेप्थ में आप जव हो त्या सुधी आप ट्रांजेक्शन ने लई जाइए शकीए मतलब मेन ट्रांजेक्शन इट्स कॉल्ड टॉप लेवल ट्रांजेक्शन ओके फर्स्ट लेवल ट्रांजेक्शन सेकेंड वन इज द मेन ट्रांजेक्शन डिवाइड इंटू सब ट्रांजेक्शन इट मीन्स अ सब ट्रांजेक्शन और पेरेंट ट्रांजेक्शन ओके एंड सेकेंड वन इज दैट सब ट्रांजेक्शन डिवाइड इंटू फर्धर सब ट्रांजेक्शन सो इट्स अ चाइल्ड ट्रांजेक्शन ओके So, also child transaction have a sub-transaction, sub-sub-transaction, okay? So, we move down or further down any depth of the nesting in nested distribution transaction. This one is the nested distribution transaction figure, okay? First one is the main transaction. It has a top level. Okay, this one is the transaction T. Second one is they divide into two. Sub transaction T1 and T2. Okay, transaction T is divided into two transactions T1 and T2. It means it's a parent transaction of child transaction of T, but it's a first sub transaction, so we also called parents. Okay, parents of the another further transaction. Okay, so first one we transaction T divided into T1 and T2. Now T1 is divided into T11 and T12. Okay, and another T2 transaction is divided into T21 and T22. Okay, so now we have a four transaction of T. T has a divide into T1 and T2, and T1 divide into T11 and T12, and T2 is divided into T21 and T22. Okay, this all are all transaction have it's called a child. Okay, or sub transaction of the parents or sub transaction of the child, so we also called a child level. This one is the parents level, or this one is the top level. Okay, if we want to further divide into a transaction, then we could. Okay, so if we want to T11 divide into another sub transaction like T111, 111, and T112, okay, 112, so we can we could. Okay, now go. આમાં શું કર્યું હતું કે T1નું જે ટ્રાન્ઝેક્શન T1 હતું એને T1 T2માં ડિવાઈડ કર્યું T1ને T11 T2 T12માં અને T2ને T2 અને T22માં અને જે કાંઈ બી એની પ્રોસેસ છે એ આપણે આપી દીધી મતલબ હવે કોઈ ફર્ધર ડિવાઈડનું કરવાનું નથી હવે શું છે તો કે ક્લાયન્ટ ટ્રાન્ઝેક્શન ટી ઓપન ટુ સબ ટ્રાન્ઝેક્શન એન્ડ T1 એન્ડ T2 હેવ અ ટુ સર્વર સર્વર 1 એઝ અ T1 એન્ડ સર્વર 2 ઇઝ અ T2 ઓકે Now open this one is the parents of the another child transaction. Okay, sub transaction at the same level can run concurrently. Concurrently it means we could parallelly we could run a parallelly transaction. Okay, એટલે શું તો કે parallel આપણે transaction જો perform થતા હોય તો જે કાંઈ બી errors છે એ જે કાંઈ બી ઇફેક્ટ છે મલ્ટિપલ ટ્રાન્ઝેક્શન એટ અ ટાઈમ રન કરવા માટેની જે કાંઈ બી ઇફેક્ટ ડેટાબેઝ ઉપર થવાની છે ઓકે એ કોનકરન્સી એ કંટ્રોલ જે કરવાનું છે એ ઇટ મીન્સ કે જે કાંઈ બી પેરેલલી ઇફેક્ટ હશે એ બધું જે શું હશે તો કે કોનકરન્ટલી હશે મતલબ T1ને જે કાંઈ બી ટ્રાન્ઝેક્શન છે T1ના જે ટ્રાન્ઝેક્શન છે T1 અને T12 બરાબર એ જો T1 કોનકરન્ટલી હશે તો આપણે આ બંને સબ ટ્રાન્ઝેક્શન છે એ શું હશે તો કે કોનકરન્ટલી હશે સેમ ટુ સેમ T2 જો ટ્રાન્ઝેક્શન કોનકરન્ટલી હશે તો T21 એન્ડ T22 બંને આપણા શું થશે તો કે કોનકરન્ટલી રન થશે ઓકે મતલબ એ બધા ટ્રાન્ઝેક્શન કોનકરન્ટલી હશે કયા તો કે આપણા સબ ટ્રાન્ઝેક્શન ઇટ મીન્સ ચાઇલ્ડ લેવલના જે કંઈ બી ટ્રાન્ઝેક્શન છે
ए मतलब सब ट्रांजेक्शन में रन इन पेरेलल और सिक्वेंस. ओके अपने जो बात करी थी कि फ्लैट ट्रांजेक्शन में शू तू एट अ टाइम वन जे वस्तु होती मतलब रन करती थी, पर इन नेस्टेड डिस्ट्रीब्यूशन डिस्ट्रीब्यूटेड ट्रांजेक्शन वी कूड रन पेरेलल और सिक्वेंशियल सब ट्रांजेक्शन इन अ एट अ टाइम. ओके द सब डिविजन इज अ लॉजिकल. वेन अ ट्रांजेक्शन इज फेल इट हैज अ सब ट्रांजेक्शन मस्ट फेल टू. इफ पेरेंट ट्रांजेक्शन इज अ फेल दैन चाइल्ड ट्रांजेक्शन ऑब्वियसली इट्स मस्ट हैव अ फेल. ओके इफ सब ट्रांजेक्शन इज फेल इट देन वी कैन नॉट से दैट टी वन इज अ फेल और अबॉर्ट. ओके लाइक दैट. सो वेन अ सब ट्रांजेक्शन फेल द पेरेंट ट्रांजेक्शन कूड फेल और अल्टरनेटिव एक्शन कूड बी टेकन. इट मीन्स के जो सब ट्रांजेक्शन मतलब आपूं जे आ चाइल्ड ट्रांजेक्शन है ये जो फेल थी जत हो तो आप शू कही सकी तो कि टी वन मे बी माइट बी ए फेल थी शके और एम कोई बीजी एक्शन है आप लेवी हो तो लई शके. आग वी डिस्कस रूल्स फॉर कमिटिंग ऑफ कमिटिंग ऑफ नेस्टेड ट्रांजेक्शन. ओके तो ये ट्रांजेक्शन रूल्स अपने अँ डिस्कस करवाना है. फर्स्ट वन इज द ट्रांजेक्शन कमिट्स और अबॉर्ट ओनली आफ्टर इट्स चाइल्ड ट्रांजेक्शन हैव कम्प्लीटेड. ओके इफ वी से दैट के ट्रांजेक्शन टी इज अ कम्प्लीटेड देन इट मस्ट हैव कम्प्लीट द टी वन ट्रांजेक्शन एंड टी टू ट्रांजेक्शन इन बोथ केस. ओके का तो ये बने कम्प्लीट होवा जो है तो आप कही सकिए कि टी ट्रांजेक्शन है ये कम्प्लीट है. अदरवाइज शू थव जो है तो कि जो टी वन अथवा टी टू बेमांथी कोई एक एबोर्ट थयेलू हो तो आप एवं कही सकिए कि टी है ये कम्प्लीट नहीं मतलब एबोर्ट थयेलू छे मतलब कोई बीजी आपने एक्शन लेवानी जरूर छे. मतलब जो आ कम्प्लीट हे तो कहेवानो मतलब एवो छे कि जो ट्रांजेक्शन टी छे कम्प्लीट हे तो टी वन अने टी टू पण शू हशे तो के कम्प्लीट हशे. सेकेंड वन इज द वेन सब ट्रांजेक्शन कम्प्लीट इट्स मेक अ इनडिपेन्डेंट डिसिजन प्रोविजनली कमिट और एबोर्ट. ओके सब ट्रांजेक्शन जो कम्प्लीट थाय छे ओके आ ट्रांजेक्शन है ये कम्प्लीट थाय छे तो एनो एम एवो नथी कि टी वन ट्रांजेक्शन है ये कम्प्लीट थई गयो छे बट ए पोतानुं डिसिजन है कि कम्प्लीट थवुं के नहीं. ओके तो ए मे बी आ कम्प्लीट थई गयो पण आ एबोर्टना स्टेटमां होय तो आ शू करशे तो कि वेइट करशे आना ट्रांजेक्शनना रिप्लायने वाटे. मतलब ए पोते डिसिजन नहीं आपे आ बधुं जे कंई भी पोतानुं डिसिजन आपे छे ए शू हशे तो कि इनडिपेन्डेंटली हशे. थर्ड वन इज द वेन अ पेरेंट एबोर्ट ऑल ऑफ इट सब ट्रांजेक्शन आर एबोर्ट इवन थ्रू सम ऑफ धेम मे हैव अ प्रोविजनली कमिटेड. इट मीन्स के सपोज के अपना जे टी वन वन ट्रांजेक्शन है ओके ए कमिटेड है टी वन टू ट्रांजेक्शन है ये कमिटेड है टी टू वन ट्रांजेक्शन है कमिटेड है पण टी टू टू ट्रांजेक्शन है कमिटेड नहीं एबोर्ट है तो टी वन ट्रांजेक्शन टी वन वन एंड टी वन टू ए शू थ तो कि कमिटेड थू टी टू शू थ तो कि टी टू वन है कमिटेड है पण टी टू टू है शू है तो कि एबोर्ट है तो आज शू थ तो कि एबोर्ट थू. मतलब सपोज के चलो आ भी कमिटेड है तो आ शू थ कमिटेड थू मतलब बने कमिटेड तो आ होव जो कमिटेड पर हमें शू थे तो कि पेरेंट ट्रांजेक्शन है एक एबोर्ट है तो आप ओवरओल शू कही सकिए तो कि कोई भी ट्रांजेक्शन जो कमिटेड सब ट्रांजेक्शन जो कमिटेड हो तो एनो एम एवो नहीं कि ट्रांजेक्शन टी है ये हमेशा कमिटेड हो मे बी ए मेन ट्रांजेक्शन है ये टी है एक अबोर्ट थी जाए तो पीछे आखी सीस्टम शू थी जैसे तो कि फेल थी जैसे. वेन अ सब ट्रांजेक्शन एबोर्ट एंड पेरेंट कैन डिसाइड वेट वेन एवर टू एबोर्ट और नॉट. इट मीन्स के अँ आग ट्रांजेक्शन टी टी वन वन है ये कमिटेड है टी वन टू है ये कमिटेड है टी टू वन है ये कमिटेड है पर टी टू टू है ये एबोर्ट है तो शू करवानुं तो कि टी टू ने डिसाइड करवानुं छे कि एने आगळ फरीवार आपणे रन करवा माटे एने रोल बेक करवू छे के पछी रीप्ले करवू छे शू करवू छे मतलब फरीवार ट्रांजेक्शन करवू छे के नहीं तो ए डिसिजन कोनुं हशे तो कि सब ट्रांजेक्शननुं मतलब पेरेन्ट्सनुं. ओके चाइल्ड ने फरीवार रन करवो छे के नहीं. वेन द टॉप लेवल ट्रांजेक्शन कमिटेड देन ऑल द सब ट्रांजेक्शन दैट हैव प्रोविजनली कमिटेड कैन कमिट्स. ओके इफ ट्रांजेक्शन टी इज अ कमिटेड देन वी कैन से दैट टी वन टी टू टी वन वन टी वन टू टी टू वन टी टू टू ऑलवेज 100% श्योर दैट इट्स अ कमिटेड स्टेट. ओके सो दिस वन इज द नेस्टेड डिस्ट्रीब्यूटेड ट्रांजेक्शन. ओके दिस आर द रूल्स ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांजेक्शन नेस्टेड डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांजेक्शन एंड दिस वन इज द इंट्रोडक्शन और थियरी ऑफ दिस फिगर. ओके सो दिस वन इज द नेस्टेड डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांजेक्शन. ओके थैंक यू.